सीरियल मन सुंदर में नाहर और रूही की एनिवर्सरी है। नाहर रूही को एनिवर्सरी में गुलदस्ता देता है तो रूही कहती है नाहर जी रहने दीजिए, सब लोग क्या सोचेंगे। तो कहता है हमारी भी तो ज़िंदगी है, हमारे घर में तो कुछ ना कुछ चलता रहता है। वह बोलती है मैंने भी आपके लिए कुछ बनाया है। यहाँ पे समर कहता है बावर्ची मैं ही था। तो जूही कहती है मुझे पहले से ही पता था, लेकिन ठीक है मैं तुम्हारे हाथ का खाना खाने के लिए तैयार हूँ। वह समझ जाता है कि अब जूही मेरे साथ रहने लगेगी और लेकर आती है तो उसमें शंकर और पार्वती का रूप होता है नाहर और रूही का जब वह बने थे। और कहती है मैं पूरी नहीं कर पाई इन समस्याओं के कारण। और नाहर भगवान के सामने आके कहता है कि मैं हमेशा हर साल तुमसे यहीं पर वादा करना चाहता हूँ और हर जन्म में तुम्हें ही अपनी पत्नी चाहता हूँ। दादी वहाँ से देखती रहती हैं और कहती हैं ऐसा कभी नहीं हो सकता, ये आखिरी एनिवर्सरी है तुम्हारी इस घर में। और नाहर फ़ोन लगाता है होटल बुक करने के लिए क्योंकि आज उसकी एनिवर्सरी है। तो वो बाहर जाएंगे, तब तक पिताजी आकर बताते हैं कि दूसरी साइड पर कुछ लफड़ा हो गया है और वहाँ पर जाना पड़ेगा मुझे। तो दादी कहती हैं कि तुम मत जाओ, नाहर को भेजो, क्योंकि नाहर ज़्यादा अच्छे समझता है। वह कहता है रूही जाऊँ क्या मैं। फिर जूही विश करने के लिए फ़ोन लगाती है तो वह बता देती है कि नाहर जीजू नहीं हैं। और यहाँ पे रूही कहती है कि हे भगवान सब कुछ ठीक रखना और मेरे समर और जूही को साथ में रखना। यहाँ पे जूही कहती है कि मैं तुम्हारे साथ में नहीं मनाऊंगी एनिवर्सरी। यहाँ बाहर लंच देती है जूही नाहर को और कहता है वह मेरा जाने का मन नहीं है, पता नहीं क्यों मन घबरा रहा है। तो रूही कहती है हमारी आज एनिवर्सरी है ना, इसलिए ऐसा लग रहा है, अच्छा नहीं लगेगा। और वह उसे गले लगा लेता है, कहता है मैं जल्दी वापस आऊँगा और हम एनिवर्सरी साथ में सेलिब्रेट करेंगे। और फिर कहता है अब मुझे जाना पड़ेगा, मन बिल्कुल नहीं है लेकिन फिर भी मैं जाऊँगा। गाड़ी में बैठता है और सोचता है कि ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा तो कभी पहले नहीं हुआ, मुझे अजीब बिल्कुल नहीं लगा रूही को छोड़कर जाते हुए, पर आज ज़रूर लग रहा है।